So Bhavesh, yes, you must have heard what I just said, that you are Ayushman Khurana from Andhadhun. Do you know this film? Have you heard about this film? I haven't, but I think he was a police in that film. No, he wasn't police, but definitely go and listen to this film. sure, definitely. But I really want to know your journey, because this is really unbelievable. कैसे फोटोज खींचते हो आप? सी जे जो आपने देखा है जो एवी दिखा था थोड़ी देर पहले उसमें एक लाइन है यू हैव टू सी द अनसीन. वाओ. सो दैट्स द मेन थिंग. जब हम लोग फोटोग्राफ्स लेते हैं हम लोग का दृष्टिकोण जो होता है वो हम लोग फोकस करते हैं आईज की जगह पे टच और साउंड पे. दीज आर द मेन टू प्रिंसिपल थिंग्स दैट वी फोकस ऑन. अगर तीनों के अगर और उसके साथ में अपने को जजमेंट लगती है फोटोग्राफी करने की. सो जब हम लोग को ट्रेनिंग दी गई थी फोटोग्राफी की उस पर उस समय हम लोग को सिखाया गया था कि ये तीन चीज़ तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. बिकॉज यू आर नॉट हैव यूजिंग योर विजन यू विल हैव टू यूज योर इनर विजन एंड दैट इज फ्रॉम योर ईयर्स एंड योर टचिंग सेंस. Wow, have you brought your camera along? आपका कैमरा लेकर आए हो? मैं कैमरा अभी तक मैंने अपने लाइफ में प्रोफेशनल कैमरा यूज नहीं किया है. मैं अपना फोन ही यूज करता हूँ. अच्छा, so are you carrying your phone along? Okay, we'll believe this thing only if you click our picture and the audience that is here to cheer you up. So let's give a three cheers. I'll tell you when to take your camera out. You can take your camera out. We are going to give three cheers for your achievements. We are going to say hip hip hooray, and we want you to capture our picture. I think this is going to be the wonderful picture. Aaj tak ki sari gandi selfies hamare phone mein rahegi jo humne khud ki li hogi. But I think Bhavesh jab hamara photo click karega, I think that would be more interesting and amazing moment. That is going to be a moment which we will cherish. So will you do that for us? Sattva pariksha hai. Theek hai. Nobody is here to judge you at all. We are very confident about your skills and what you have done so far. I'm very happy to say this, that he has recently done photo shoot of Katrina Kaif for Lux advertisement. So many of her posters jo shayad hum flex ke upar dekh rahe hain wo actually Bhavesh ke camera se aaye hain. So Bhavesh, you did this photo shoot with her. तो मुझे बताओ कैसा रहता है ये एक्सपीरियंस आपका? आप कैसे आपके नॉस्टैल्जिया में चले जाते हो? आप क्योंकि वी यूजुअली सी फोटोग्राफ्स टू गो बैक टू आवर मेमोरीज टू रिकॉल समथिंग दैट हैज हैपेंड. सो व्हाट्स इन योर केस, आप कैसे करते हो ये? सो अगेन इसमें थोड़ा सा आई विल यूज सम टेक्नोलॉजिकल वर्ड्स. सो बेसिकली जब फोटोज़ आप लेते हैं नॉर्मली आप जब फोटो देखते हैं आपको मेमोरी इमिडिएटली रिकॉल हो जाती है. बट बिकॉज फोटो जो हम लोग के सामने होता है हम लोग उसको देख नहीं सकते. सो वी यूज़ समथिंग कॉल्ड एज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. सो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक टेक्नोलॉजी है जो मशीन लर्निंग से होती है. एंड जब आप उस फोटो को लेके एक पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर को यूज़ करके उसको रिकोगनाइज करते हैं, रिकोगनाइज करने के बाद उस फोटो का जो भी डिस्क्रिप्शन होता है वो अपने को वो फोटो पे मिल जाता है. सो उस डिस्क्रिप्शन को हम पढ़ के समझते हैं कि ओके ये फोटो लेने के टाइम पे ये था हुआ था सिचुएशन. सो ये एक हिंट होता है जिससे हम लोग को अपनी मेमोरीज कलेक्ट करने में हेल्प होती है. बाप रे, दैट्स टू कॉम्प्लिकेटेड फॉर अस टू अंडरस्टैंड एक्चुअली. बट आई थिंक यू आर अंडरस्टैंडिंग इट सो वेल एंड यू आर डूइंग योर जॉब एक्सट्रीमली ब्यूटिफुली. सो लेट्स डू दिस थिंग. Let's give three cheers and I'll hold your mic, Bhavesh, and I'll help you to take your camera out. Ek baar let them know where we are. Let's give him a big round of applause for Bhavesh Patel. You want me to open the camera? I asked him, you want me to open the camera? He said, I'll do it myself. He is all set. So three cheers for Bhavesh Patel. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. One more cheer. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray.
Lovely. Thank you so much, Bhavesh. You can have a seat. One second. I think इस फोटो में हम सबसे ज़्यादा खूबसूरत लग रहे होंगे. ये तो दो फोटो गलती से लिए. अच्छा. This is amazing. I mean, this is really unbelievable. And I think this is the best interview I have ever taken in my entire life because we usually interview celebrities and film stars, but these are truly epic stars which are living and setting up some different example for all of us. So, मुझे बताइए सबसे खूबसूरत फोटोशूट आपका कौन सा था आपके लाइफ में, या फिर आपके लाइफ में सबसे पहले कैमरा कब आपने हाथ में पकड़ा? सो बेसिकली 2009 में स्कूल में हम लोग को फोटोग्राफी के लिए एक वर्कशॉप के लिए मतलब अवेयर किया गया था. और उस टाइम पे यू नो मेरा एक अभी से मतलब बचपन से एक कह सकते हैं एक क्वालिटी हो सकता है दैट आई ऑलवेज लाइक टू लर्न समथिंग न्यू. सो यू नो जब फोटोग्राफी के बारे में बताया गया था तो ये मेरे लिए नया चीज़ था. एंड मैंने एज़ पर माय यूजुअल हैबिट आई बिलीव्ड इन इट. सो फोटोग्राफी विजुअल आर्ट है और उसको मैं अलग तरीके से कर सकता हूँ बिकॉज इट इज़ डिज़ाइन फॉर अ ब्लाइंड पर्सन एंड इट इज़ कॉल्ड ब्लाइंड फोटोग्राफी. सो मैंने सोचा ओके दिस इज़ अ वेरी गुड कॉन्सेप्ट न्यू कॉन्सेप्ट. सो आई लर्न इट एंड उस टाइम से अभी तक मैंने ये सीखा है कि कोई भी चीज़ करने के बाद यू विल नेवर नो वेर इट विल टेक यू. अगर मैं ये सोचता है मैंने फोटोग्राफी की है, मतलब जब फोटोग्राफी करते टाइम अगर मैं ये सोचता कि ये फोटोग्राफी तो मैं करके क्या फ़ायदा होएगा, मेरे को विजन तो है नहीं, तो फिर मैं कैसे इसका बेनिफिट लूँगा. लेकिन आज मेरे यू नो मेरे सामने एक एग्जांपल हो गया कि अगर मैं फोटोग्राफी करके मैं कुछ यू नो शूट्स भी कर सकता हूँ. सो इससे मैंने ये सीखा है कि लाइफ में कोई भी चीज़ ट्राई करने से परहेज नहीं करनी है. वाह क्या बात है, वेरी वेल सेड भावेश. एंड आप कमाल हो यार, मतलब we have taken lots of pictures of yours today because you have really done something really out of the box. So thank you so much for being here with us, and you are truly our epic hero. We salute you. Thank you everybody, wishing you all the best for your future photo shoots. Thanks and I would really thank all the volunteers and everybody who worked behind Epic Show. That's to true. Make it a success, a grand success I would say, and a lot of appreciation from me. Thank you everyone. I think you are going to receive lot more, you know, wedding photographies and pre-wedding shoots. I think many are going to call you up for sure from taking number from Kedar. That when, so keep your calendar free for all of us to capture very beautiful moments of our life. Thank you. Sure. I would. Thank you a lot. Yes, thank you.